सो फ्रेंड्स, आप मेरे चैनल गरिमा रेसिपीज को सब्सक्राइब करना एंड बेल आइकन को दबाना बिल्कुल ना भूलें। हाय फ्रेंड्स, मैं हूँ गरिमा और गरिमा रेसिपीज में आपका स्वागत है। फ्रेंड्स, आज मैं लेकर आई हूँ आपके लिए बहुत ही ज्यादा इन्फॉर्मेटिव वीडियो। आज इस वीडियो में बताने जा रही हूँ आपको बहुत ही ज्यादा इंटरेस्टिंग डिश वॉशर क्लीनिंग हैक्स। बहुत ही सिंपल एंड बहुत ही इजी हैक्स हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। फ्रेंड्स, आप मुझसे कनेक्ट हो सकते हैं मेरे फेस ग्रुप पर। मेरे फेस ग्रुप का लिंक ये रहा। सो विदाउट वेस्टिंग एनी टाइम, लेट्स गेट स्टार्टेड। तो फ्रेंड्स, डिशवॉशर को क्लीन करने के लिए हमें सिर्फ 2 इंग्रेडिएंट्स की जरूरत है। वो है विनेगर। मैंने 1 कप विनेगर लिया है और 7 से 8 स्पून बेकिंग सोडा। सिर्फ इन दोनों इंग्रेडिएंट्स के अलावा हमें और किसी इंग्रेडिएंट की जरूरत नहीं है। तो अब आइए देखते हैं डिशवॉशर को किस तरीके से साफ किया जाता है। तो फ्रेंड्स, जैसा कि आप देख सकते हैं कि डिशवॉशर थोड़ा गंदा हो रहा है, तो डिशवॉशर को अच्छी तरीके से प्रॉपर्ली क्लीन करने के लिए हमें पहले जो इसके अंदर जो कचरा होता है वो जमा हो जाता है, जैसे फूड पार्टिकल्स वगैरह हुए वो जमा हो गए, उसको हमें निकालना पड़ेगा। तो पहले हम जो इसकी सबसे नीचे वाली जो ड्रॉर है उसको इस तरीके से पुल करेंगे एंड देखेंगे कि अगर कोई फूड पार्टिकल्स वगैरह हैं तो उसको हम निकाल देंगे। सो यहाँ पर कोई फूड पार्टिकल नहीं है और ऊपर की ड्रॉर में भी कोई फूड पार्टिकल नहीं है, तो हम वापस ड्रॉर को इसी तरीके से प्लेस कर देंगे। और अब यहाँ पर हम सबसे पहले ये मैंने 1 कप विनेगर जो लिया है उसको मैं इस तरीके से यहाँ एक ड्रॉर में रख दूंगी। ये मैंने यहाँ पर एक ड्रॉर में रख दिया है एंड धीरे से हम ड्रॉर को बंद कर देंगे। और अब मैं डिशवॉशर को बंद कर दूंगी और यहाँ पर मैंने इस तरीके से डिशवॉशर को बंद कर दिया है। अब मैं डिशवॉशर की पावर ऑन करूंगी। यहाँ इस तरीके से मैंने पावर ऑन किया है एंड अब मैक्सिमम टाइम के लिए मैं डिशवॉशर को ओपन रहने दूंगी। यहाँ पर मैंने मैक्सिमम टाइम के लिए डिशवॉशर को ओपन कर दिया है। ये मैंने मैक्सिमम टाइम के लिए इसलिए ओपन किया है जिससे कि जो विनेगर है, विनेगर अपने आप में बहुत एसिडिक होता है, वो बिल्कुल प्रॉपरली पूरे डिशवॉशर में मिल जाए एंड काफी हद तक डिशवॉशर हमारा विनेगर से साफ हो जाए। फिर उसके बाद में हम बेकिंग सोडा से विनेगर को फिजिकली साफ करेंगे। तो पहले डिशवॉशर को विनेगर से साफ होने देते हैं। विनेगर हमने डिशवॉशर में इसलिए डाला है जिससे कि जो स्मेल होती है, जो खाने की जो स्मेल हो जाती है, खाना जो सड़ जाता है, जो हम नहीं निकाल पाते उस एरिया में से, डिशवॉशर के उस एरिया में से जहाँ पे अंदर की तरफ जालियों में या कहीं पर भी जो खाना बच जाता है तो वो सड़ जाता है। जो खाना सड़ जाता है उसकी वजह से स्मेल हो जाती है। तो विनेगर बिल्कुल उस स्मेल को निकाल देता है, इसलिए हम विनेगर को यूज करते हैं। तो अच्छी तरीके से जिससे विनेगर हर एक कॉर्नर में चला जाए, पूरे डिशवॉशर के पूरे ट्रैक्स में चला जाए, इसलिए हमने उसको मैक्सिमम टाइम के लिए रखा है। तो ये मैक्सिमम टाइम हो गया है एंड हमारा डिशवॉशर है वो कम्प्लीटली क्लीन हो चुका है विनेगर से। और अब हम डिशवॉशर खोलते हैं। तो ये मैं इस तरीके से डिशवॉशर को ओपन करूंगी एंड ये आप देख सकते हैं कि हमारा जो डिशवॉशर है वो काफी हद तक क्लीन हो चुका है। इस तरीके से आप देख सकते हैं कि क्लीन हो चुका है। और अब मैं बाउल को निकालूंगी जिसमें विनेगर था। तो ये लीजिए, ये बिल्कुल खाली हो गया है ना, मेरा बाउल भी बिल्कुल क्लियर हो गया। फ्रेंड्स, हमने विनेगर से बिल्कुल डिशवॉशर को क्लीन कर लिया है और अब हम डालेंगे बेकिंग सोडा। बेकिंग सोडा जो है हम पूरे डिशवॉशर में स्प्रिंकल कर देंगे। इसके लिए मैं सबसे पहले इसकी जो ड्रॉर है उसको इस तरीके से बाहर निकालती हूँ एंड मैं इस तरीके से सब जगह पर ऐसे स्प्रिंकल कर दूंगी। ये आप देख सकते हैं जहां जहां पर पानी है वहां पर गैस फॉर्म हो रही है, क्योंकि बेकिंग सोडा अपने आप में काफी ज्यादा एसिडिक होता है, तो वो बिल्कुल क्लियर कर देगा। एंड अब इसके मेन एरिया पे भी मैं डाल देती हूँ जिससे कि सब जगह जो है, जो हमारा जो डिशवॉशर में प्रॉपर्ली क्लीन हो जाएगा। ड्रॉर को अच्छी तरीके से बंद कर देंगे एंड अब डिशवॉशर को मैं बंद कर देती हूँ। आपने जैसे देखा था कि मैंने विनेगर को सबसे मैक्सिमम टाइम पर चलाया था। अब मैं बेकिंग सोडा के लिए उतना ज्यादा टाइम नहीं लूंगी और मैं बेकिंग सोडा को मिनिमम टाइम पे ऑन कर देती हूँ। ये मैंने मिनिमम टाइम पे डिशवॉशर को ऑन कर दिया बेकिंग सोडा के साथ में, जिससे कि जो भी गंदगी है, जो भी पार्टिकल्स बचे हुए हैं वो बिल्कुल क्लीन हो जाएंगे। इंटरनली हमारा डिशवॉशर जो है वो कंप्लीटली क्लीन हो जाएगा। इन द मीनवाइल मैं डिशवॉशर को बाहर से क्लीन करती हूँ। बाहर से हम नॉर्मली क्लीन करेंगे इसको। तो नॉर्मल क्लीन करने के लिए मैंने एक वाइप लिया है एंड वाइप के ऊपर मैंने थोड़ा बेकिंग सोडा और विनेगर का मिक्सचर लगा दिया और अब मैं इस तरीके से क्लीन करती हूँ जिससे कि जो हमारा डिशवॉशर है वो प्रॉपर्ली क्लीन हो जाएगा। और जो भी स्टेन्स हैं, जैसे कि ये आप देख सकते हैं कि जो स्टेन लगा हुआ है वो भी अच्छी तरीके से क्लीन हो जाएंगे। तो थोड़ा सा अच्छी तरीके से हम रब करके डिशवॉशर को क्लीन कर लेते हैं। सो ये मैंने डिशवॉशर अच्छी तरीके से क्लीन कर लिया है और अब मैं थोड़ा हल्के गीले वाइप से डिशवॉशर को अच्छी तरीके से पोंछ देती हूँ जिससे कि जो बेकिंग सोडा और विनेगर लगा हुआ है वो प्रॉपर्ली क्लीन हो जाएगा। हल्के हाथ से अब हमें पोंछ देना है। और ये आप देख सकते हैं कि हमारा जो डिशवॉशर है वो बाहर से बिल्कुल क्लीन हो गया है। जब टाइमर कंप्लीटली बंद हो जाएगा, जब डिशवॉशर बंद हो जाएगा, तब हम इंटरनली खोल के देखेंगे एंड फिर देखेंगे कि हमारा डिशवॉशर प्रॉपर्ली क्लीन हुआ है या नहीं हुआ है। तो फ्रेंड्स, जैसा कि आप देख सकते हैं कि डिशवॉशर का टाइमर बंद हो चुका है और डिशवॉशर कंप्लीटली क्लीन हो गया है बेकिंग सोडा स्प्रेड करने के बाद में।
और मैंने जैसा कि आप देख सकते हैं कि बाहर से भी डिश वॉशर काफी अच्छा क्लीन हो गया और अब देखते हैं कि और इंटरनली आप देखते हैं कि डिश वॉशर कम्प्लीटली क्लीन हुआ है या नहीं हुआ है। सो फ्रेंड्स, ये आप इंटरनली देख सकते हैं कि जो डिश वॉशर है वो कम्प्लीटली क्लीन हो चुका है एंड बिल्कुल भी स्मेल नहीं आ रही है इसमें से एंड कुछ भी गंदगी वगैरह नहीं है। और ये मैं आपको थोड़ा सा दिखाती हूँ अंदर से। ये आप देख सकते हैं कि बिल्कुल साफ हो गया, एक भी फूड पार्टिकल नहीं है। और जो फूड पार्टिकल्स की जो पहले खराब होने की स्मेल आ रही थी, जो सड़ने की स्मेल आ रही थी, वो भी नहीं आ रही है। सिर्फ हमें 2 इंग्रेडिएंट्स की जरूरत है, विनेगर और बेकिंग सोडा। विनेगर जिससे कि पूरी जो पार्टिकल्स की जो स्मेल होती है, जो फाउल स्मेल होती है, सड़ी हुई स्मेल होती है, वो बिल्कुल निकल जाती है। और बेकिंग सोडा जैसा कि आपने देखा था कि बिल्कुल एसिडिक होता है, हाईली एसिडिक होता है और उससे बबूले उठने लग गए थे। तो बेकिंग सोडा बिल्कुल गंदगी क्लीन कर देता है और किसी भी यूटेंसिल को या किसी भी चीज को बहुत अच्छी तरीके से साफ कर देता है। तो ये आपके सामने है कि डिश वॉशर जो है वो बिल्कुल क्लीन हो चुका है। सो फ्रेंड्स, बहुत ही सिंपल एंड ईजी ट्रिक है डिश वॉशर को क्लीन करने की। बहुत ज्यादा इंग्रेडिएंट्स की भी जरूरत नहीं है। डिश वॉशर को क्लीन करने के लिए सिर्फ 2 चीजें चाहिए, विनेगर और बेकिंग सोडा, और इजिली आपका डिश वॉशर हैसल फ्री तरीके से क्लीन हो सकता है। तो इस ट्रिक को एक बार जरूर ट्राई कीजिएगा एंड अपने कमेंट्स मेरे साथ में कमेंट बॉक्स में शेयर करना बिल्कुल ना भूलें। सो फ्रेंड्स, होप आपको मेरी वीडियो पसंद आई होगी। प्लीज लाइक एंड सब्सक्राइब करना ना भूलें एंड बेल आइकन को प्रेस करना भी ना भूलें।